जी गाइस, क्या हाल चाल है आप सभी के। तो आज गाड़ी में लगाऊंगा अपने व्हील कवर, ठीक है। ये ला रहा तुम्हारा भाई, कितनी रिग्रेट हो जाके व्हील कवर स्ट्रेक वाले। तो भाई अपना दो छपरी। ये मेरी गाड़ी के व्हील कवर। तो भाई इसको कमेंट में गाली बकना। भाई इसको कमेंट में गाली बकना। रिवॉर्ड दूंगा उसको। रिवॉर्ड पेमेंट करेंगे बकाया तो पेटीएम में। वो रखूंगा, पैसे चिल्लड़ फेंकूंगा, उस पर जिसका नाम है उसको पहले भेजूंगा। मेरी गाड़ी स्पॉट फिगो, इसके लाया हूँ व्हील कवर, ठीक है ना। वो भी स्नेक वाले अपनी गाड़ी में हम इंस्टॉल करते हैं, वो भी टायरों में। भाई दिखाओ टायरों में कैसे इंस्टॉल कर रहे हैं अपनी गाड़ी में, ठीक है ना। भाई लो जी गाइस, ये हो गया अपनी गाड़ी में व्हील कवर स्नेक वाले, ठीक है। तो भाई ये वाला लगा रहा हूँ अपनी गाड़ी के पीछे वाले। जला दे, ठीक है ना। जल तो रखी है, इनका फायदा नहीं पड़ा इसका। ये अपना लगेगा कांगे आपकी। तो भाई हमारा भाई खुद ही अपनी मर्जी से देखो कुछ भी करते हुए भाई की सुनने क्या तोड़ रहे। कुछ भी करते हुए ये प्रैक्टिस वहीं से। अब देखो गाइस कैसी लग रही है।